10 साल बाद कहीं जाकर उसके घर वाले शादी के लिए माने थे। उसने हमारी शादी के लिए बहुत मारें खाई, दुनिया वालों के ताने सुने थे उसने, लेकिन फिर भी उसने मोहब्बत का साथ नहीं छोड़ा। मैंने भी उसके लिए दोस्तों के बहुत मजाक सहे, घर वालों के ताने सुने, हमारे लिए अपना एक अलग से घर बनाया, उसके घर वालों की सारी डिमांड्स पूरी की, पर मैंने मोहब्बत का साथ नहीं छोड़ा। मैंने उसे कई बार भागने का भी कहा, अरे वो मुझे हंस कर कहती थी कि पागल, हमने मोहब्बत की है, चोरी नहीं। मैं शादी तब ही करूंगी जब तुम मुझे सबके सामने दुल्हन बना कर ले जाओगे। आखिर हमारा सब्र और इंतज़ार रंग ले ही आया। शादी वाले दिन हम बहुत खुश थे। सब हमारी मिसालें दे रहे थे कि मोहब्बत हो तो ऐसी, हर किसी का नसीब ऐसा नहीं होता कि अपने मनपसंद शख्स से शादी हो जाए। हमें अपने नसीब पर बहुत नाज हो रहा था। सब हमें और हम दोनों एक दूसरे को देखे जा रहे थे। वो फूलों से सजी गाड़ी में बैठे बोली कि वादा याद है ना? तो मैंने उसे जवाब दिया, जी जी बिल्कुल याद है। फिर वादे के मुताबिक हमने रास्ते में गाड़ी रोककर आइसक्रीम खाई। सब लोग हम दोनों को देख रहे थे कि ये शादी वाला जोड़ा आइसक्रीम खा रहा है, लेकिन उसे कोई फर्क नहीं पड़ा। वो बस मगन होकर खाती रही। बहुत ही सुकून था उन लम्हों में। आज उसको इस दुनिया से गए 5 साल हो चुके हैं। शादी वाले दिन ही हमारी गाड़ी का एक्सीडेंट हो गया था। पता नहीं किसकी नज़र खा गई हमारी खुशियों को, और वो दुल्हन बनी ही इस दुनिया से चली गई। वो हमेशा मुझे कहती थी कि बस खुदा एक दफ़ा तुम्हारा कर दे, उसके बदले बेशक मेरी जान ले ले।